हेलो। मैं आयशा हक हूँ। एक्चुअली मेरे बच्चे को खांसी बहुत ज़्यादा होती है, तो उनको हमेशा हर 15-20 दिन में खांसी होते रहती थी। तो मैं बाहर से मेडिसिन लेती थी, तो उससे इतना फ़ायदा नहीं होता था। तो जब से मैंने मैम के यहाँ से, संगीता मित्तल मैम के यहाँ से दवाई लेने लगी हूँ, तो मेरे दोनों बच्चों को खांसी जुकाम से बहुत राहत मिल जाती है। अभी फिर कल से स्टार्ट हुई है, तो मैं मैम के यहाँ पे फिर मेडिसिन लेने आई हूँ। तो मैं ये रिकमेंड करती हूँ कि किसी भी बच्चे को कोल्ड और कॉफ वगैरह हो तो मैम के यहाँ से मेडिसिन ले सकते हैं, बहुत फ़ायदा करता है। थैंक यू।